मगरबी हवाओं के चलते जम्मू कश्मीर में भारी बारिश का इम्कान। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अस्सलामुअलैकुम आदाब नाज़रीन, वीओएम न्यूज़ के सोशल मीडिया ब्रॉडकास्ट में आप सभी का इस्तकबाल। मैं हूं आप सभी की मेज़बान महरुल निसा। तो नाज़रीन, आपको मैं बताती चलूं कि महकमा मौसमियात ने मौसम के हवाले से एक बड़ी अपडेट जारी की है। तो नाज़रीन, आपको मैं बताती चलूं कि इस वक्त हार्वेस्टिंग सीजन भी जारी है और उसी के चलते ये खबर किसानों के लिए भी बहुत ज़रूरी रहने वाली है। तो नाज़रीन, बात करें अगर हवाओं की, तो हवाओं की रफ्तार 40 से 50 किलोमीटर फ़ी पर घंटे की रफ्तार से लेके 60 से 70 किलोमीटर फ़ी पर घंटे की रफ्तार तक जा सकती है। और इसी बीच महकमा मौसमियात ने किसानों से कहा है कि अक्टूबर 5 से लेके अक्टूबर 7 तक खेती बाड़ी के जो भी काम है, यानी कि फसल कटाई से लेके यहाँ भी हार्वेस्टिंग सीजन में जो भी काम है उन्हें रोक दिया जाए। वहीं नाज़रीन, अपडेट में ये भी कहा गया है कि ऊंचाई वाले इलाके जैसे कि पहलगाम, कुलगाम, पीर की गली, सोनमर्ग, जोजिला, सिंथन टॉप या दीगर इलाकों में हल्की से दरमियाना दर्जे की बर्फबारी हो सकती है। नाज़रीन, जहाँ पर महकमा मौसमियात ने किसानों के लिए अलर्ट जारी किया गया है, वहीं पे पब्लिक के लिए भी अलर्ट जारी किया गया है, जिसमें ये कहा गया है कि नदी नालों से दूर रहें, और क्योंकि पानी इसी के चल बारिश के चलते पानी के बहाव में तेज़ी आ सकती है। तो नाज़रीन, एक बार फिर मैं आपको बताती चलूँ कि महकमा मौसमियात की तरफ से जम्मू कश्मीर के अंदर 5 अक्टूबर से लेके 7 अक्टूबर तक दरमियाना दर्जे से लेके भारी बारिश का पेशेनगोई की गई है। महकमा मौसमियात ने किसानों को अलर्ट जारी किया गया था कि 5 अक्टूबर से 7 अक्टूबर तक हार्वेस्टिंग सीजन के जो भी काम हैं उन्हें रोक दिया जाए। और उसी के साथ आम पब्लिक को भी, यानी कि पब्लिक को भी अलर्ट जारी किया गया है, जिसमें ये कहा गया है कि नदी नालों से दूर रहें, क्योंकि पानी के बहाव में तेज़ी आ सकती है। ये अहम अपडेट आप सभी तक देखते रहिए वीओएम न्यूज़। तब तक के लिए अपनी इस मेज़बान महरुल निसा को दीजिए इजाज़त। खुदा हाफ़िज़।